जहाज के अंदर रात। अलार्म बज रहा है, धुआं फैल रहा है, नाविक चिल्ला रहे हैं। कप्तान राहुल 30 के दशक में शांत, बहादुर, तंग गलियारों से दौड़ता हुआ आता है, नुकसान का आकलन करता है। रेडियो ऑपरेटर। कप्तान, इंजन रूम में आग लगी है, तुरंत निकासी करनी होगी। राहुल दृढ़, कोई आगे नहीं जाएगा जब तक सब सुरक्षित नहीं है। राहुल नाविकों को लाइफ बोट तक लेकर जाता है, घबराहट को शांत करता है। वह एक धुआं भरे कमरे में फंसे एक नाविक को देखता है। राहुल चिल्लाते हुए, रुको, मैं आ रहा हूं।